ये एम्प्यूल वाला इंजेक्शन कितना खतरनाक है इस वीडियो को देखकर समझ जाओगे। दरअसल आपने कभी न कभी तो ये एम्प्यूल वाला इंजेक्शन जरूर लिया होगा, जिसमें डॉक्टर्स इस ग्लास वाले एम्प्यूल्स को तोड़ते हैं और मेडिसिन इंजेक्शन में लेकर आप में ठोक देते हैं। बट असल में ये कितना खतरनाक है ये तब पता चलता है जब इसके ब्रेकिंग को स्लो मोशन में देखा जाता है, जिसमें क्लियरली दिखता है कि जब इसका नेक तोड़ा जाता है तो छोटे छोटे ग्लास के पार्टिकल्स मेडिसिन में चले जाते हैं। मींस अगर इसको इंजेक्ट किए तो प्रॉब्लम होनी पक्की है, बट होती नहीं है क्योंकि डॉक्टर्स पहले एक फिल्टर नीडल से दवाई खींचते हैं जो ग्लास पार्टिकल्स को ट्रैप कर लेता है, फिर दूसरा नीडल लगाकर